Okay, just one of the important thing that I need to share here, when you talk about the behavior, there are few philosophers, they have defined behavior in a different way. And अगर हम बात करते हैं बिहेवियर की, तो यहाँ पे बिहेवियर के अंदर बेसिकली व्हेन यू टॉक अबाउट द बिहेवियर मींस रिगार्डिंग द रिफ्लेक्सेस द एक्शंस द थिंग्स दैट कैन बी ऑब्जर्वेबल. आपका बिहेवियर क्या होता है, एक ऐसी चीज होती है जो कि आपको नजर आ रही होती है, यू कैन डिटेक्ट इट. ठीक है जी. अब ये जो मोस्ट ऑफ द जो है आपके पास जो बिहेवियरल साइंसेस की स्टडी करने वाले लोग हैं, वो इस चीज ओके आर यू फ्लेक्सिबल विद बाइलिंगुअल सिस्टम और शुड आई हैव ओनली इंग्लिश. बाइलिंगुअल शुड बी गुड. ओके दैट्स गुड. ओके देयर आर सो मेनी बिहेवियरल साइंटिस्ट, दे हैव डिफाइंड द बिहेवियर स्पेशली द एनिमल बिहेवियर इन अ डिफरेंट वे, एंड ऑल ऑफ देम एंड 90% ऑफ such kind of researchers, they are gathered on one point that behavior is something that can be observable, that can be calculated, that can be found, that can be detected. Okay, we can find out the behavior, but the question is that is the behavior is inculcated in our life or the animals, or they are the part of our nature or nurture. So beta, when you talk about behavior, for that thing, the thing that is found in our nature and the behavior that is found in our nurture, they are two different ways to identify the behavior. अब बिहेवियर के अंदर अगर हम कहते हैं कि वो चीज हमारी नेचर का हिस्सा है, हमारे फिजियोलॉजी का हिस्सा है, दिस इज अ पार्ट ऑफ अवर बॉडी, दिस इज अ पार्ट ऑफ अवर सेल, इट मींस दैट कि ये इट इज अ समथिंग दैट इज गिफ्टेड फ्रॉम द गॉड. सो वी कैन ब्रॉडली डिवाइड द बिहेवियर इनटू टू man categories. One is called innate behavior. Innate means by birth, the things that are found in our body by birth. I'm just going to give the example of human also, because human are also the animals. Okay, like agar aap fish hai, agar uska jo bachcha hai jab one day se nikalta hai to chal apna swim karna shuru kar deta hai, theek hai ji. Now this is what, this is also the part behavior. This is also the part of behavior. It means there is no one who teaches the progeny of any kind of fish to how to swim. But when we talk about the birds, when the birds, they hatch out from the egg, what happened? Their parents teach them how to fly. Am I right? Yes. Like in human. Okay, when the baby is birthed out or hatched out, what happened? आप जो है कोई भी एक एक्सपेरिमेंट करके देखें कि बच्चे के, आप जब छोटा सा बच्चा है, आप उसके लोअर लिप्स के ऊपर जो है ना आप कोई भी चीज रखेंगे, इट विल स्टार्ट सकलिंग. जी. ओके, व्हाई? किसने उसको सिखाया? दिस इज अ पार्ट ऑफ द नेचर. The thing that is found in the personality of that particular animal. So such kind of activities that can be found, that can be detected physically, that can be seen, such kind of activities are called behavior. If the behavior is the part of the animal by birth, it means this type of behavior is called innate behavior. Basically, the word innate is derived from innatus. Innatus means inborn or by birth. Okay. Like these are the behaviors, they develop on your own. And there is no need to be taught or learned. You may say that they are the unlearned behavior. Means
कि इसको कोई सिखाता नहीं है, खुदा की तरफ से ये आपके पास मौजूद होते हैं. ठीक है. इननेट बिहेवियर समथिंग द एनिमल इज बोर्न नोइंग हाउ टू डू. फॉर एग्जांपल इंक्लूड हाउ द फिश स्विमिंग एंड गीज माइग्रेटिंग फ्रॉम वन एरिया टू अनदर एरिया. बट देयर इज समथिंग व्हिच इज कॉल्ड स्टिमुलस, जो आपके यहाँ पे सिलेबस के अंदर भी लिखा हुआ है, रिफ्लेक्सेस, ट्रॉपिज्म, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा. वी यूज अ टर्म स्टिमुलस, STIMULUS, स्टिमुलस. द प्लूरल इज स्टिमुलाई, सिंगुलर इज स्टिमुलस. मींस वन ऑफ द हिंट, वन ऑफ द थिंग दैट यू इज. व्हाट डू यू मीन बाय द स्टिमुलेट? स्टिमुलस इज अ सब्सटेंस, एनी थिंग, एनी एजेंट दैट provoke the animal to perform that behavior. Let's suppose when there is a baby, aap usko pinch karo to wo khud ba khud rona shuru ho jata hai. Ji. Hasta kyun nahi hai? Ab the pinching act is the stimulus which is provoking the kid to weep, to cry, because this is the thing that has been incorporated in the personality of that child. कि जिसकी मदद से वो क्या करेगा, वो इंडिकेट करेगा, आगे बताएगा कि भाई मुझे कुछ प्रॉब्लम है. ओके, दैट इज द स्टिमुलस. एंड दिस स्टिमुलस, द क्राइंग इज द स्टिमुलस, इज अनदर स्टिमुलस. आप अच्छा, जैसे एक कोई स्टिमुलस होता है, आपने अपनी लोअर क्लासेस में पढ़ा होगा, व्हेन स्टिमुलस इज अप्लाइड, स्टिमुलस इज ट्रांसफर टुवर्ड्स द सेंट्रल प्रोसेसिंग सिस्टम, एंड दिस प्रोसेसिंग सिस्टम प्रोवाइड सम रिस्पॉन्सेस. Like the pinching act to the body. Okay, this is the stimulus. And what is the response? The response was weeping, crying. ठीक है, अब ये तो response हो गया आपके. अच्छा, किसी एक animal का behavior या response जो है, जो response है, this response is called behavior. Now this behavior might be another stimulus to another animal. Let's suppose आप घर में example ले लें, कोई छोटा सा बच्चा है, उसको कोई तकलीफ है, वो रोता है, वो तकलीफ जो है वो दिस इज द स्टिमुलस, और जो रिस्पॉन्स आ रहा है दिस इज द बिहेवियर. लेकिन ये वो जो रोना है वो उस बच्चे का बिहेवियर है, बट दिस वीपिंग इज आल्सो वन ऑफ द स्टिमुलस टू मदर. अब उसकी माँ जो है वो उस स्टिमुलस के जरिए क्या करेगी, इट विल मूव टू हर बेबी, शी विल मूव टू हर बेबी. दैट्स गुड. ओके, नाउ द रिस्पॉन्स ऑफ वीपिंग, this is the behavior of that child, but this is also the stimulus to her mother. That's why she was just giving the attention and paying the attention towards her child. Of paying attention, this is also one of the response, and this response is called the response of the mother. Ab ye bhi us मदर में बाय बर्थ होता है. ये एग्जांपल करके देख लीजिएगा, घर में कोई भी छोटा सा बच्चा हो, अचानक रोएगा रात को, उसकी माँ की आंख पहले खुल जाएगी एज कम्पेयर टू फादर. जी, जबकि दोनों ही ह्यूमन है. होता है ऐसा. तो देयर आर समथिंग, दीज आर इनकॉर्पोरेटेड इन द पर्सनैलिटी और समवन. दिस इज कॉल्ड इननेट बिहेवियर. सो बिहेवियर आर द रिस्पॉन्सेस और द डिटेक्टेबल एक्शंस of animals. Okay, now the next one. I'm moving towards the next slide. When you talk about the innate behavior, okay, determined by the hard wiring of the nervous system in the innate behavior, we can just incorporate the innate behavior or by birth behavior with our nervous system. But the people say that if we देर इज नाउ द डिबेट. अब ये आपको, अच्छा मैं आपसे बेटा एक चीज पूछना चाहूंगा. बेसिकली यू आर फ्रॉम यूके और यूएस? यूएस. ओके, दैट्स गुड, क्योंकि यूएस में मेरे एक और स्टूडेंट भी थे. देर वॉज वन ऑफ द स्कूल इन टेक्सास, दिस इज कॉल्ड वुल्व्स. तो उसमें भी वो बच्चा यही पढ़ रहा था. तो यूएस के जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो मेरे पास डिफरेंट स्टूडेंट्स भी थे, दे हैव द सेम रिस्पॉन्सेज, दे हैव द पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन. बट आई विल आल्सो टेल यू, प्लीज गेट द हैबिट ऑफ बुक रीडिंग. ठीक है, मैं भी आपको कुछ प्रोवाइड करूंगा मटेरियल, आप उसको भी रीड आउट करना और खुद से अपनी भी कुछ चीज बनानी है. इट विल हेल्प यू अलॉट टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ बिहेवियर, एंड इट विल हेल्प यू अलॉट टू अंडरस्टैंड द साइकोलॉजी
of different kind of human being and different kind of animals also. So we can just incorporate the innate behavior with the nervous system, but it is usually inflexible. A given stimulus triggering a given response. I have given a lot of examples. There are two more examples here. Number one, in front of you can just focus on my cursor. A salamander raced away from the water until long after its sibling began swimming successfully, will swim every bit as well as the very first time it is placed in the water. It means when we perform any kind of behavior, this is found in our personality. But what will happen? We just get the expertise. अच्छा अब यहाँ पे आपके पैरलो का एक्सपेरिमेंट भी हम यहाँ पे आपसे डिस्कस करेंगे जो जिस बंदे ने यहाँ पे इस बिहेवियर के ऊपर काम किया था एंड ही गॉट आल्सो द नोबेल प्राइज ठीक है अब वो इननेट बिहेवियर को इसने किस तरीके से इनकॉर्पोरेट किया था नेचर को नर्चर के अंदर कैसे कन्वर्ट किया था वो भी हम आगे पढ़ेंगे मीन्स वी कैन जस्ट कन्वर्ट अवर नेचुरल बिहेवियर टू द आर्टिफिशियल बिहेवियर और लर्न बिहेवियर अब आप लेट्स सपोज के just I'm giving you one example here. Let's suppose there is one chick of any kind of bird. क्या होता है उसके साथ? शुरू में वो सीख लेता है ना वो उड़ना सीख लेता है जी. लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता ज्यादा उसकी एक्सपर्टीज कम होती है ज्यादा होती है वेरी गुड ठीक है तो innate बिहेवियर कभी कभी क्या होता है उसका स्टिमुलस जो होता है हमारी बॉडी में इस तरह से हमारे नर्वस सिस्टम में इनकॉर्पोरेट हो जाता है कि उसमें एक्सपर्टीज हमारी बढ़ना शुरू हो जाए इसकी एग्जांपल आप यूं भी ले लें लेट्स सपोज इफ अ बेबी क्राई व्हाट विल हैपन ठीक है बच्चा जब थोड़ा सा रोता है ना पहली दफा माँ को उठने में थोड़ी सी मुश्किल परेशानी होती है बट व्हाट अबाउट द सेकंड टाइम ठीक है वो थोड़ा सा भी क्राई करेगा एकदम उठ जाएगा ऐसा होता है लाइक क्लियरली दिस रादर एलिब्रेट द रिस्पॉन्स इज built in the species and not something that must be acquired by the practice okay this is one of the concept of the innate behavior lekin ek aur bhi behavior hota hai jisko hum nurturing behavior kehte hain ya learned behavior kehte hain uski taraf ke maine now there are so many types of innate behavior jo ki aapke course ka hissa bhi hai ji like irritability tropism nastasis taxis kinesis reflex action instinct and motivation yahi cheeze hain aapke syllabus mein ji ji theek hai ab irritability what is irritability you can just write down this material also and I will also encourage you to write the material on your notebook what do you mean by irritability basically irritability is an excessive response to stimuli Hey, what are the conditions that are required? Let's suppose irritability can occur in the people experiencing any of the variety of the condition, including anxiety, alcoholism, fever. अब irritability के अंदर आपके पास कोई stimulus आपको हद से ज़्यादा मिलना शुरू हो जाता है ना, more than of the need, तो फिर वहाँ पे जो condition, जो behavior होता है, उसको irritability कहते हैं. Irritability के अंदर let's suppose I'm just giving one example of fever. आपको हल्का सा बुखार हुआ है. आप कोई भी रिस्पॉन्स शो ही नहीं कर रहे उस पर बुखार बढ़ता जाता है फिर क्या करेंगे आप फिर डॉक्टर के पास जाएं क्यों डॉक्टर के पास ही क्यों जाएं डॉक्टर ही इसका इलाज कर ट्रीटमेंट करेंगे ना ये तो अब आपका बिहेवियर हो गया बिकॉज यू नीड टू फाइंड आउट द रेमेडी और ट्रीटमेंट लेकिन ये जब पहले ही बुखार हुआ था तो पहले आप डॉक्टर के पास क्यों नहीं गए पहले वर्ड्स नहीं था तो दिस टाइप ऑफ इननेट बिहेवियर दिस इज कॉल्ड इरिटेबिलिटी मींस एनी काइंड ऑफ एक्सेसिव स्टिमुलस कैन कॉज द ऑर्गेनिज्म टू रिस्पोंड सर लाइक जैसे कोई चीज एक्सट्रीम पे पहुंचे तब हम उसको सीरियस लेंगे बिल्कुल एग्जैक्टली राइट Let's suppose अब यहाँ पे alcoholism की example दी है, but you need to read it out again. Let's suppose in European countries like you are also the student of US, alcohol is the part of their community. Okay,
like the people they use to take the alcohol, one pack, two pack, three packs, etc. लेकिन वो पीते जाते हैं, उनको पता है इसके बाद मुझे टोन हो जाना है, लेकिन वो पीते जाएंगे, जब एक्सट्रीम में पहुंच जाएंगे ना, फिर उनको वो रिस्पॉन्स आना शुरू हो जाएगा. नाउ दिस एक्सट्रीम स्टिमुलस, ड्यू टू दिस एक्सट्रीम स्टिमुलस, द रिस्पॉन्स ऑफ सच काइंड ऑफ बिहेवियर, दिस इज कॉल्ड इरिटेबिलिटी. गॉट दैट पॉइंट? लाइक द एंग्जाइटी, हमें कभी कुछ परेशानी होती है ना, हमें परेशानी है किसी भी वजह से, हम रिस्पॉन्ड ही नहीं कर रहे थोड़ी सी परेशानी में. जो परेशानी जब हद से बढ़ जाती है, फिर वो किस तरह से उसका रिस्पॉन्स आता है, गुस्सा करके, झगड़ा करके, है भाई? जी जी. दीज आर नाउ दीज आर व्हाट एंग्जाइटी, अल्कोहलिज्म, फीवर, दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ द एक्सट्रीम स्टिमुलस एंड द रिस्पॉन्स दैट वी शो, दैट इज कॉल्ड इरिटेबिलिटी. लाइक द एग्जांपल ऑफ इरिटेबिलिटी in case of protozoa. Do you know what do you mean the protozoa? These are the organisms belong to kingdom Protoctista, and these are the animal like organisms. Like we know, we have the idea that these are the unicellular organism. If they have the unicellular organism, so they don't have any kind of nervous system, because a system, a biological system, consists of organs, and organs are made up of tissues, and tissues are made up of cells. If these are the unicellular organism and animal-like organism, so what do they do? Because they don't have any kind of particular system, because they are made up of only one cell. How they respond? Definitely, these are also the living organism, and they are animal-like because they don't have cell wall made up of cellulose. So how they respond? Okay, like they can distinguish between the edible and non-edible particles. Like for example, this is what, this is the amoeba, and amoeba creates the pseudopodia to engulf the material, but there are so many things around its cell, but how does it know ki usko pata kaise chalta hai ki ye cheez mere kaam ki hai, main isko engulf kar lu, just because of the extreme stimulus. The quantity, the maximum quantity of the material that hits to the surface of the cell, it causes the amoeba to respond and produce a pseudopodia. Pseudo means false and podia means feet. They create just like the arms of the cell, and it engulfs the material. Got it? जी. ये भी आपके पास क्या है? इरिटेबिलिटी. नाउ द सेकंड रिस्पॉन्स, द सेकंड इननेट बिहेवियर, दैट्स कॉल्ड ट्रॉपिज्म. ट्रॉपिज्म मींस टुवर्ड्स, अ टर्निंग टुवर्ड्स, किसी चीज की तरफ मुड़ जाना. ओके, इट्स अ बायोलॉजिकल फिनोमेना इंडिकेटिंग दैट द ग्रोथ और टर्निंग मूवमेंट ऑफ बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म. यूजुअली द प्लांट शोज दैट, बट देयर आर सो मेनी अदर animals, they also show the tropism, and I will give you the example also. Like aapne plants ko dekha hai, agar main broadly kahun, theek hai, like touch me not, there is a plant which is called touch me not. When we just you touch it, okay, now this touching response, they have the, what they do, they just fold their leaves, and there are so many plants like the parasitic plant, the pitcher plants. What happened when any kind of like fly or the bee, when it moves towards it, what will happen? वो उसके ऊपर जाके बैठती है, तो उसमें thick more receptors होते हैं, वो respond करते हैं, और pitcher plant अपने आप को बंद कर लेता है. जी. Okay. This is called tropism. And the same thing happened in case of some animal-like organism, like अगर हम unicellular organism की बात कर लें, जैसे Euglena. My previous slide. Okay, Euglena. What is happening here? ये tropism, like जैसे मैंने किसी गर्म चीज को touch किया, फिर मैं एकदम से मेरे reflexes उसको पीछे हाथ को कर लेंगे कि गर्म है, tropism है ना? इसमें और या बिल्कुल, लेकिन फिर इसमें और उसमें क्या फर्क होगा reflex action? Like मैंने इसको पीछे कर लिया एकदम से. Reflex action भी तो यही होता है, यही तो पढ़ती भी आई हैं आप. जी. तो ये ट्रॉपिज्म
एग्जांपल है। बिल्कुल, अब ये आती है लेकिन मैं अब आपको इसको थोड़ा सा अलग करके समझाता हूँ, ठीक है ना। ट्रॉपिज्म बेसिकली देयर आर टू टाइप ऑफ ट्रॉपिज्म, पॉजिटिव एंड नेगेटिव ट्रॉपिज्म। लेट सपोज इफ यू हैव द स्टिमुलस एंड योर बॉडी रिस्पॉन्ड टूवर्ड्स दैट स्टिमुलस, दिस इज कॉल्ड पॉजिटिव ट्रॉपिज्म। लेट सपोज फॉर एग्जाम्पल इन द एनिमल्स, ओके, there is one horse and mare, okay. Now when the horse see the mare, they just get one of the desire of reproduction and they mate to one another. This is this type of tropism, this type of thing is called positive tropism. But in case of tiger and a goat, what will happen? जब टाइगर गॉड को देखता है, अपने शिकार को देखता है, तो उसकी तरफ भागना शुरू कर देता है। वो जो शिकार उसको नजर आया है ना टाइगर को, तो वो पॉजिटिव ट्रॉपिज्म है। अब वो जो गॉड अपने उसकी तरफ आते हुए देख रही है, अपना वो टाइगर को अपनी तरफ आते हुए देख रही है, वो बकरी वो बेचारी क्या करेगी, वो दुम दबा के वहां से भाग जाएगी। कॉल्ड नेगेटिव ट्रॉपिज्म, ठीक है। वो जो स्टिमुलस उसको मिला वो उससे दूर भाग रही है, और टाइगर को जिससे टूवर्ड्स टाइगर के लिए नेगेटिव है या गोट के लिए नेगेटिव है? गोट के लिए नेगेटिव, गोट के लिए नेगेटिव है क्योंकि वो उससे दूर भाग रही है ना। जी तो वो तो जान बचाने के लिए दूर भाग रही है, पॉजिटिव नहीं होगा कि उसको उसकी जान नहीं, बच रही है। ये एक होता है पॉजिटिव ट्रॉपिज्म का मतलब है टुवर्ड्स द स्टिमुलस, एंड नेगेटिव ट्रॉपिज्म का मतलब होता है अवे फ्रॉम द स्टिमुलस। ओके, ठीक है, द पॉजिटिव एंड नेगेटिव ट्रॉपिज्म, ठीक है। ज्यादातर ये लोग जो है अपने प्लांट्स के एग्जाम्पल देते हैं, बट देयर आर सो मेनी एग्जाम्पल्स इन एनिमल्स आल्सो, ठीक है। वन ऑफ द एग्जाम्पल द टाइप्स ऑफ ट्रॉपिज्म, दिस इज आल्सो द पार्ट ऑफ योर सिलेबस, कीमोट्रॉपिज्म। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कीमो? कीमो मींस केमिकल्स। जियोट्रॉपिज्म, हेलियोट्रॉपिज्म, सोनोट्रॉपिज्म, हाइड्रोट्रॉपिज्म, फोटोट्रॉपिज्म, ठीक है। अब ये इसमें ज्यादातर आपकी एनिमल्स की भी एग्जाम्पल है और प्लांट्स की भी है। अब कीमोट्रॉपिज्म की एग्जांपल आपके पास क्या आती है? लेट्स सपोज व्हाट आई एम गोइंग टू गिव यू वन एग्जांपल, देयर आर टू पीपल, दे आर एडिक्टेड टू डिफरेंट काइंड ऑफ ड्रग्स लाइक हेरोइन और कैफीन एक्सेट्रा, या फिर हम चाय की बात कर लें। कुछ लोग होते हैं चाय उनके लिए, जैसे मैं आई एम जस्ट फॉन्ड ऑफ टी because in 24 hours I just my work is just to teach and just to study, in 24 hours just I sleep 6 hours, is 24 mein se sirf 6 ghante mein sota hu, to ab main kya karta hu, I am fond of tea। ab koi bhi banda jo hota hai, agar main roze ki halat mein nahi ho na aur mere samne chai padi ho, agar wo khud nahi bhi bolta, main kehta hu bhai wah mere ko chai pila rahe hain aap, it's my weakness। But this is what, this is my chemotropism, because I'm just observing that chemical. Tea is what? Tea is just like a chemical and I'm moving toward it. जी, got it? Okay. And जी, like sir. For example, अगर आपको प्यास लग रही है, प्यास लग रही है आपको, hydrotropism. Now you are जी. moving towards the water. Water. This is called hydrotropism. ठीक है? अब कुछ लोग ऐसे होते हैं कि तो आप इसको क्रेविंग कह सकते हैं। इसको क्रेविंग, लाइक आप जैसे चाय पीते हैं, आपको टी ये क्रेविंग है इसकी चाय की। हाँ, चाहत है उसकी, मुझे लत पड़ गई है। जी, ठीक है ना। बट इन केस ऑफ एनिमल बिहेवियर दिस इज व्हाट, दिस इज कीमोट्रॉपिज्म, जस्ट आई एम ऑब्जर्विंग दैट केमिकल एंड आई एम मूविंग टुवर्ड्स इट, दिस इज माय पॉजिटिव कीमोट्रॉपिज्म। बट देयर आर फ्यू पीपल लाइक the few people they do not take cigarettes, okay। agar koi unke sath cigarette pee bhi raha hoga na, to uska jo smoke uski taraf aayega, wo kahenge oh my god, usse dur hat jayenge। that is negative chemotropism, wo jo stimulus aa raha hai uska, that is negative chemotropism। theek hai ji। unke liye जैसे कोई मेरे साथ खड़ा सिगरेट पी रहा है, मुझे नहीं अच्छा लगता उसका सिगरेट पीना, मैं मेरे लिए वो नेगेटिव स्टिमुलस होगा। बिल्कुल, आपके लिए नेगेटिव होगा, लेकिन आप उसको नेगेटिव स्टिमुलस तो नहीं होगा, आप इसको ये कह सकते हैं स्टिमुलस तो आपके लिए वो सेम रिस्पांस दे रहा है, लेकिन जो इसको रिस्पांस होगा वो नेगेटिव होगा।
जो आपका बिहेवियर जो होगा ना वो नेगेटिव होगा, नेगेटिव ठीक है। जो बिहेवियर है वो बिहेवियर क्या है, व्हाट इज द रिस्पांस, द रिस्पांस यू विल मूव अवे फ्रॉम दैट साइड और यू विल जस्ट से टू दैट पर्सन प्लीज डू नॉट स्मोक, दिस इज अ पब्लिक प्लेस। बट व्हाट अबाउट द टी, आई एम जस्ट मूविंग टुवर्ड्स द टी बिकॉज दिस इज द पॉजिटिव की, पॉजिटिव केमोट्रोपिज्म, गॉट इट। नाउ द सेकंड थिंग, द टाइप्स ऑफ ट्रोपिज्म, there are so many other types of tropism like thermotropism, okay, jaise aapne wo baat ki thi na, acha ek cheez apne zehen mein rakhiyega, theek hai। When I was the student of medical sciences and we were studying the anthropology, the animal behavior, okay, because this will help us to find out how to deal with the patients, basically I am a biochemist and a clinical पैथोलॉजिस्ट, ओके। जब हम किसी मरीज के साथ उसका स्पेसिमेन कलेक्ट कर रहे होते हैं ना, तो हमें सिखाया जाता है कि भाई मरीज को जो है ना, कभी कभी आप उसका ब्लड आप ले रहे होते हैं ना, तो मरीज बेचारा 2 cc ब्लड पे भी उसकी हालत बुरी हो जाती है। तो हमें उसके ऊपर कभी कभी ये नहीं कि डू नॉट स्टक ऑन वन एग्जाम्पल, द वन एग्जाम्पल कैन फिट ऑन डिफरेंट काइंड ऑफ बिहेवियर। जो आपने मुझे बात की ना कि सर मैं हाथ जो है किसी गर्म चीज पे लगा और मैंने उसे हाथ पीछे हटा लिया, मैंने आपको क्या कहा, दिस इज रिफ्लेक्स एक्शन और नॉट जी। लेकिन ये रिफ्लेक्स एक्शन के साथ साथ नेगेटिव थर्मोट्रोपिज्म में भी आएगा, ठीक ठीक है, क्योंकि आपके पास वो हीट आ रही है और आप हीट से वो क्या कर रहे हो, आप अपने हाथ को दूर हटा रहे हो, दिस इज कॉल्ड नेगेटिव थर्मोट्रोपिज्म। बट दिस एग्जाम्पल कैन ऑल्सो फिट In case of reflex action, okay, like there are so many different type of tropism, you can fit these examples in animals as well as in plants, okay, like electrotropism, thigmotropism, like look at here. Now these are the examples of that have been inculcated with the plants, but आपको ज़्यादा animals के ऊपर रखना है तो, लेकिन आप example just for the sake of your क्या कहते हैं उसको कॉन्सेप्ट, यहाँ पे आप देख सकते हैं लाइक जियोट्रॉपिज्म, ठीक है। अब जो ये आपकी जो ये ब्रांचेस हैं जो कि रूट्स से बाहर हैं, मतलब जमीन की सरफेस से बाहर वाले ऐसे जिसको शूट सिस्टम कहते हैं, दे विल मूव टुवर्ड्स द लाइट, दिस इज कॉल्ड पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म। जबकि रूट्स जो हैं वो अगेंस्ट द लाइट, वो नीचे डार्क के अंदर मूव कर रही है, दिस इज कॉल्ड नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म। बट इन केस ऑफ दिस सेम एग्जाम्पल कैन बी फिट इन हाइड्रोट्रॉपिज्म, ओके, द roots they are moving away from the light, okay, away from the light, this is called phototropism। ab ye phototropism ke sath hydrotropism aur geotropism mein kaise fit baithta hai, geo means hota earth, gravitational forces, now the roots are moving towards the earth, now this is called geotropism, the shoots are moving away from the gravity because gravity pulls the material towards down, but they are growing up and up and up, this is called negative geotropism। What about hydrotropism in case of roots? Now this negative positive geotropism of roots, this is also the example of hydrotropism because the plants, this the roots grow in search of water, this is called hydrotropism। But in case of hydrotropism, this is hydrotropism is also, hydro is what, hydro is one of the example of chemical, they that you may also fit that example in chemotropism, nope। So keep one thing in mind, you cannot say that the one response is only because of the one stimulus, there are so many stimulus and they may show different responses। ek stimulus se aapke different responses yani behavior show ho sakte hain, number one, number two, bahut sare stimulus se bhi aapka ek behavior show ho sakta hai, okay। Now the nasties, these are the non directional responses, for example temperature, misal ke taur pe ab main aapko ek iski example batau, allah na kare aap ek bazaar mein maujood hain aur ek blast hota hai ji, aap kis taraf bhagoge, any direction, yes, this is called nasties, okay, nasties। इसी तरीके से जो टर्गर प्रेशर क्रिएट होता है वो तमाम डायरेक्शंस के अंदर होता है, तमाम डायरेक्शन का मतलब है नॉन डायरेक्शनल,
कोई पर्टिकुलर एक स्पेसिफिक डायरेक्शन नहीं होती. नेस्टीज बेसिकली दे आर जस्ट लाइक द ट्रॉपिज्म बट दे आर स्केलर्स. दे आर स्केलर्स. ठीक है, आपने थोड़ा बहुत पढ़ा होगा ना स्केलर्स एंड वेक्टर्स. वेक्टर्स आर डायरेक्शनल एंड स्केलर्स आर नॉन डायरेक्शनल और दे डोंट हैव द पर्टिकुलर डायरेक्शन. लाइक दे आर आल्सो कॉल्ड द ट्रॉपिक मूवमेंट्स आल्सो. लाइक व्हाट आर द टाइप्स ऑफ नेस्टीज. लाइक फोटो नेस्टी. बट इन केस ऑफ ट्रॉपिज्म वी वर सेइंग फोटोट्रॉपिज्म क्योंकि वो टूवर्ड्स द लाइट हो रहा था या अवे फ्रॉम द लाइट था. दो स्पेसिफिक डायरेक्शन थी. ठीक है, अब फोटोनेस्टी जहाँ पे लाइट होगी वहीं पे आपके पास जो है ना वो ग्रोथ होना शुरू हो जाती है फ्लावर्स की. या फिर आपके पास लेट्स सपोज के जैसी सुबह की रोशनी निकलती है और बर्ड्स जो होते हैं दे जस्ट वेक अप एंड दे मूव टू एनी डायरेक्शन टू सर्च देयर फूड. सर उनको उनके चेहरे पे लाइट पड़नी है और वो उड़ जाने और वहाँ से वो भाग जाने. ठीक है जी, देर आर सो मेनी अदर डिफरेंट टाइप ऑफ नेस्टीज लाइक फोटो नेस्टीज. ठीक है, निकटिंग नेस्टीज लाइक द मूवमेंट्स एट नाइट और इन द डार्क. ठीक है, कभी कभी कुछ लोग होते हैं उनको रात को चलने की आदत होती है. ठीक है, जैसे सोते हैं आंखें बंद की और ये एक्सपेरिमेंट करके देखा गया कुछ लोग जिनको बीमारी होती है उन बेचारों को दिन में सुला दिया वो बड़ी गहरी नींद हो गए थोड़ी देर में उठ के चलने लग गए. There are different kind of examples. Okay, like one more example here. In case of animals, there are different nocturnal animals like the owl. उल्लू जो होता है वो रात के वक्त ही move कर रहा होता है here and there. Why? Because कि उसकी आँखें जो होती हैं वो इतना अपना they can not tolerate the light intensity of the daytime. तो जैसी light intensity कम होती है it responds. And it fly from any direction and just to find out the food. The chemonasty as like the chemotropism, but the chemotropism has a specific direction, but the chemonasty has no direction. Responds to chemicals or nutrients, like in search of food. Okay, the animals move out from their caves and the habitats and they move here and there. They do not know from where they want to get the food. अब एक जानवर है उसने वो अपने वो एक शेर है वो अपने केव में से बाहर आ गया. अब उसको पता नहीं है उसका फूड. हम एनिमल है भी. आई नो दैट फ्रॉम वेयर आई कैन गेट माय फूड. आई विल जस्ट वेक अप एंड आई विल मूव टू माय फ्रिज एंड आई जस्ट गेट आउट द वाटर बॉटल एंड द जूस एंड एनीथिंग दैट इज अवेलेबल. आई नो दैट दैट इज द पर्टिकुलर साइट. ठीक है जी, लेकिन अगर कोई टाइगर हो या कोई एनिमल हो व्हाट विल डू. वो करेगा क्या? वो कहाँ से जाके अपना फूड लेगा? ठीक है जी, वो तो कहीं पे भी इधर उधर जस्ट इट विल मूव हियर एंड देयर जस्ट टू गेट आउट द फूड फ्रॉम एनी काइंड ऑफ सोर्स एंड रिसोर्स. गॉट इट? लाइक द थर्मोनास्टी जस्ट द सेम एग्जांपल. ठीक है जी, अब आपने क्या किया लेट्स सपोज के अगर बॉडी के अंदर अगर टेम्परेचर कहीं से भी आ रहा है रिस्पॉन्ड आ रहा है बट व्हाट विल यू डू. ठीक है जी, आप हाथ किसी भी डायरेक्शन के अंदर मूव कर सकते हैं. दैट इज थर्मोनास्टी. जियोनास्टी इट इज लाइक जियोट्रॉपिज्म बट इट माइट बी टूवर्ड्स जियो मीन्स अर्थ और ग्रेविटी एंड अगेंस्ट ऑफ ग्रेविटी और एनी साइड ऑफ अदर ग्रेविटी. लेट्स सपोज कि अगर कोई जानवर ऊपर से नीचे गिर रहा हो या अगर कोई बर्ड जो है ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा हो नीचे फ्लाई कर रहा हो तो वो क्या वो किसी खास डायरेक्शन में जाके उतरेगा. इट कैन फ्लाई हेयर एंड देयर और कहीं पे भी जाके फ्लाई करके कहीं पे भी लैंड कर सकता. ठीक है, तिग्मोनास्टी एंड सेजिमोनास्टी दिस इज आल्सो कॉल्ड हैप्टोनास्टी रिस्पॉन्स टू कॉन्टेक्ट. लाइक दिस इज द एग्जाम्पल दैट यू कैन गिव अ वेरी वंडरफुल एंड क्लियर एग्जाम्पल इन केस ऑफ एनिमल्स. लाइक हाउ? जस्ट गिव मी द एग्जाम्पल ऑफ तिग्मोनास्टी और सेजिमोनास्टी एंड haptonasty in case of animals. कोई आपके जहन में एग्जाम्पल आती है इसकी? हेलो जी जी, नाउ गिव मी द एग्जाम्पल ऑफ दैट thigmonasty रिस्पॉन्स टू कॉन्टेक्ट. बड़ी जबरदस्त एग्जाम्पल है बेटा. हमारी अम्माएं जो होती हैं हमें बचपन में उन्होंने चपेड़े लगाए बहुत सारे. जी जी. हैं? ठीक है, बच्चे को जब एक थप्पड़ पड़ता है वो क्या होता है? तो रोने लग जाए. रोता है जी. या फिर वहां से भाग जाता है जी. ठीक है, या फिर लेट्स सपोज इफ यू आर जस्ट गोइंग टू योर कॉलेज और स्कूल
और आप जिस सीट पर बैठी हुई है वहां पे एक बहुत ही मोटी किस्म की लड़की आगे बैठी आती है और वो आपकी सीट के ऊपर आपको पुश कर रही होती है, व्हाट विल योर रिस्पॉन्स? आप उसको बोलेंगे तो भाई हाँ क्या बोलेंगे बताएं बताएं? तो या तो मैं सीट चेंज कर लूंगी या तो उसको कहूंगी कहीं और उठ के बैठ जाओ, या बोलेंगे अपनी हद में रहो, यही बोलेंगे ना आप? ठीक है ना. नाउ दैट इज द एग्जांपल ऑफ थिग्मो नास्टी एंड सेसिमो नास्टी एंड दिस इज आल्सो वन ऑफ द एग्जांपल यू मे आल्सो इनकल्टिकेट इन केस ऑफ एनिमल रिप्रोडक्शन लाइक व्हेन दे द एनिमल्स दे परफॉर्म द इंटरकोर्स एक्टिविटी means they contact one another and they perform more things of the responses. Now this is also one of the example of thigmo nasty. Okay, now this is the example of nasties, but we are not concerned with the plants, so we will move towards the taxis. Okay, taxis means arrangement. You have also gone through this word in taxonomy, biological classification mein aapne padha hoga taxonomy na. Taxo means arrange, nomi means name, okay, like taxes. This is called arranging. What's the definition of it? This is the by birth behavioral response of an organism to a directional stimulus or gradient of the stimulus intensity. What's the meaning of that? Just I'm going to give example here. Let's suppose. अगर एक कोई भूखे आदमी को, ठीक है, ये किसी भी जानवर को आपने भूखा रखा हुआ है ना, पांच छह आठ दस दिन उसको आपने भूखा रख दिया है और आपके उसके पिंजरे में किसी एक खास जगह पे उसका खाना रख देते हो, उसको सूंघते हुए टक करके वो उसी डायरेक्शन में पहुंच जाता है, ठीक है, बिकॉज जस्ट its all body responses are going to get together to perform a one thing ke wo search kar raha food ko usko jis direction food aa raha hai nazar wo usi direction. Let's suppose ab aapki example mein aur deta misal ke taur pe aapne raat ka khana khaya hua ji khaya hua to aapko aapki mama kehti hai beta ye maine khichdi banayi hai khichdi do you know khichdi ji ji theek hai acha jo aap acha pehle bataye aapki khane ki sabse ना पसंदीदा चीज कौन सी है या वो पसंद ना हो? सर ये लौकी. लौकी, ओके. आपकी मम्मा ने कहा बेटा ये मैंने लौकी और कीमा बनाया, ठीक है, आप बोलेंगे नहीं नहीं मैं नहीं खा रही, ये स्टिमुलस है ना आपका. लेकिन आप लेट सपोज के अगर उसके नतीजे में आपको एक जगह लौकी पड़ी हुई हो और एक जगह आपके पास कौरमा बिरयानी हलवा खीर, अल्लाह अकबर मुझे खुद भूख लग गई, तो अब ये तमाम चीजें लगी हुई हो तो आप किस तरफ मूव करेंगे? एक जगह लौकी, क्यों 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 वो मेरी फेवरेट है और उनकी क्वांटिटीज कम है ज्यादा है, एक एक निवाला पड़ा हुआ है और या बहुत सारे कौरमा पड़ा हुआ है, आपके पास दो प्लेटें, आपकी फेवरेट है कौरमा, एक जगह पे दो कौरमे की बस दो निवाले पड़े हुए हैं और एक जगह कौरमा बहुत सारा डिश में भर के रखा हुआ, वेयर विल यू मूव? सर जहाँ ज्यादा है. दैट इज कॉल्ड टैक्सिस. ठीक है, देखिए ये लाइन पड़े, इट इज एन इननेट बिहेवियरल रिस्पांस बाय एन ऑर्गेनिज्म टू अ डायरेक्शनल स्टिमुलस और ग्रेडियंट ऑफ स्टिमुलस इंटेंसिटी मींस वेयर द स्टिमुलस इज मोर द ऑर्गेनिज्म विल मूव ऑन दैट साइड और वेयर स्टिमुलस विल लेस the stimulus the organism will move towards that side. The quantity of the stimulus define that we are to move or we are not to move. The direction defined by the help of quantity, like the taxis differ from tropism because in the tropism your response is the turning response over the growth towards away or towards the stimulus. In that organism has the modality and they demonstrate guided movement towards or away from the stimulus is the source. Ab tropism ke andar to sirf source hoti hai, ya to aapke uski taraf jana hai ya usse dur hatna hai ji. Ab taxis batata hai ki jis taraf quantity zyada hai na wahan pe jana hai aapko. Ek jagah aapke paas do niwale korme ke aur ek jagah puri dish bhari hui hai, ab us taraf jayenge. है, बड़ी मजे की चीज है ये आपके पास जो एनवायरमेंटल साइंसेस के अंदर हम पढ़ते हैं अपना ये बिहेवियर. ओके,
these are the examples, like for example the flagellates like protozoa, the genus Euglena, move towards the light source. Here the directional stimulus is the light and the orientation movement is towards the light. This reaction or behavior is a positive one to light and specifically termed it positive phototaxis. Since the phototaxis is a response to a light stimulus and the organism is moving towards the stimulus, if the organism move away from the stimulus, this is the negative taxis. ये तो हम बात पहले भी कर सके हैं, अगर light की तरह move कर रहा है positive है, उसे away कर रहा है तो negative phototaxis. अब types of taxis के ऊपर आ जाते हैं. Aero taxis. Aero means oxygen, air. पढ़ा है ना आपने aerobic respiration, anaerobic respiration. ठीक है? ठीक है, let's suppose अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, God forbid. Let's suppose you are just in a room which is entirely closed and there is a very little quantity of oxygen is there and you just found a way from where you can get the oxygen. You can see that if I will move toward that direction, I will get the oxygen. What will you do? Gee. You will just move towards that direction. Let's suppose if the fish, they are swimming in the water, okay? Wo upar kyun aati hai? Pani ki satah pe kyun aati hai? If the quantity of oxygen that is diffused inside the water is less, what will happen? Agar wo pani ke andar oxygen ki quantity diffused jo hui bhi hai, jo atmospheric oxygen jo diffused hui bhi hai, wo kam ho gayi hai. तो मछलियां क्या करती हैं, दे मूव अप ऑन द सरफेस एंड दे ओपन देयर माउथ एंड सक द एयर. ऑल्दो दे गेट द एयर फ्रॉम देयर गिल्स, बट द क्वांटिटी ऑफ वाटर, क्वांटिटी ऑफ ऑक्सीजन, द डिफ्यूज्ड ऑक्सीजन इज वेरी लेस. व्हाट विल हैपन? दे मूव अप. व्हाई? बिकॉज दे नो दैट ऑन द सरफेस ऑफ द वाटर इट कीप्स मोर ऑक्सीजन और मोर डिफ्यूज्ड ऑक्सीजन. अनदर एग्जांपल इज कीमोटैक्सिस. Like this is, it's about chemical towards the quantity of the chemical and the response towards or away from the chemical. This is called chemotaxis. Is a migratory response that is elicited by the chemicals. For example, like a sugar gradient. आप यहाँ पे क्या कर दो, आप घर में करके आप ये observe, ये बड़े जबरदस्त इसके experiment आप घर भी कर सकते हो. आप क्या करें, घर में एक जगह पे आप चीनी रख दो, ठीक है, और दूसरी जगह पे वहां पे आप देखो कि चींटियां जा रही होती हैं, द ऑन्स दे आर मूविंग हियर एंड देयर. आप एक जगह पे थोड़ी सी चीनी रख दो, एक जगह पे थोड़ी सी शुगर रख दो, दोनों वाइट कलर में हो, पाउडर्ड फॉर्म में हो, पता है चींटियां कहाँ पे जाएंगी? सर एक सॉलिड शुगर रखो और एक पाउडर? नहीं नहीं नहीं, एक आप शुगर लें, ये आप एक्सपेरिमेंट करके देखिएगा, उसको ग्राइंड कर लें, बिल्कुल पाउडर कर लें, ठीक है? और एक आपने देखा कि भाई एक जगह पे बहुत सारी चींटियों की लाइन जा रही है, आपने वो एक चम्मच जो पाउडर्ड शुगर है ना वो डाल दी, और उससे थोड़ा सा दूर आपने जो आपका नमक होता है ना, नमक वो भी डाल दिया, दोनों को मिक्स नहीं किया. यानी कि लेट्स सपोज कि आपने जिस जगह पे वो शुगर का पाउडर डाला है उससे थोड़ी सी दूर आपने नमक डाल दिया, अब बताएं आपकी चींटियां जो है वो शुगर की तरफ मूव करेंगी या अपना सॉल्ट की तरफ? शुगर. क्यों? क्योंकि सेंसेस उनको जो इनका स्टिमुलस होगा वो उनको उस तरफ अट्रैक्ट करेगा. सच काइंड ऑफ रिस्पांस इज कॉल्ड कीमोटैक्सिस. ठीक है, वो टुवर्ड्स द शुगर अगर जा रही है दिस इज कॉल्ड पॉजिटिव कीमोटैक्सिस, और सॉल्ट से अगर वो दूर जा रही है तो दिस इज कॉल्ड नेगेटिव कीमोटैक्सिस. ओके, एनर्जी टैक्सिस also another example, because energy taxis is the orientation of the bacterial cell or different kind of other living organism to optimize their metabolic activity by sensing the internal energetic condition of the cell. Like ab energy taxis kya hai, uske andar bhi same example aa jata hai, the organisms they move towards that side जहाँ से उनको ज़्यादा एनर्जी मिल सकती है. लेट सपोज अगर आपके पास जो हम जिनको बोलते हैं कि आपके लीजर्ड्स वगैरह हैं, ठीक है, उनकी बॉडी जो है वो ज़्यादातर क्या कहते हैं, सर्दियों में है ना, वो सर्दियों में कहाँ पे आ जाते हैं, किचन वगैरह वाली साइड की तरफ आ जाते हैं. आपने कभी एक्सपेरिमेंट देखिएगा,
सर्दियां होंगी ना तो सर्दियों में लिजर्ड वगैरह जो है ना वो आपके घरों के अंदर आ जाती है। क्यों आ जाती है भाई? उसके रीजन ये है कि घर अंदर से थोड़े से हम लोगों ने पैक किए होते हैं, गर्म होते हैं, तो दे मूव टूवर्ड दैट साइड टू गेट द हीट एनर्जी टू ऑप्टिमाइज देयर बॉडी टेम्परेचर। या फिर अगर आप खुद देखें जहाँ पे कहीं घर में आपने गार्डन में बल्ब लगाया होगा, उस बल्ब के चारों तरफ वो घूम रहे होंगे आपके इंसेक्ट्स, मच्छर वच्छर उसके चारों तरफ घूम रहे होते हैं ना, तो दिस इज कॉल्ड फोटोटैक्सिस। लेकिन वो तो फोटोटैक्सिस है, लेकिन उस फोटोटैक्सिस के वजह से जो मच्छर वगैरह आ गए ना उसी जगह पे कोई ना कोई आपके पास देखेंगे, या तो स्पाइडर मौजूद होगी या फिर उसी जगह पे कोई आपकी लिजर्ड मौजूद होगी, ताकि उसको जो वो फूड है ना, जो मच्छर वच्छर जहाँ पे बहुत ज्यादा है वो वहां पे उस तरफ मूव कर ले। दिस इज कॉल्ड एनर्जी टैक्सेस और फूड टैक्सेस। फोटो टैक्सेस की मैंने आपको एग्जांपल दे दी कि आपने गार्डन वगैरह में कोई आपने वो लगा दें अपना लाइट का सेवर, वहाँ पे आपके बहुत सारे जो है ना मच्छर मक्खियाँ उधर जमा हो जाएंगे। या फिर अगर आपके पास खुद देखें कमरे में बहुत सारी मक्खियाँ हैं ना, आप अंधेरा कर दें और एक जगह पे आप उजाला कर दें, सारी मक्खियाँ उस तरफ चली जाएंगी। ठीक है जी, दिस इज कॉल्ड फोटोटैक्सिस। थर्मोटैक्सिस इज अबाउट टेम्परेचर। ठीक है, लाइक फॉर एग्जाम्पल द साइबेरियन बर्ड्स दे मूव टूवर्ड्स फ्रॉम कोल्ड एरियाज टू हॉटर एरियाज। ठीक है, जो साइबेरियन बर्ड्स हैं वो सर्दियों में वो आ जाते हैं हमारे पास पाकिस्तान में, द कोस्टल एरिया ऑफ बदीन, ठट्टा, सुजावल एंड पश्तनी फ्रॉम दिस साइड। व्हाई? बिकॉज दे नो दैट द एरिया वेयर दे लिव द टेम्परेचर इज गोइंग टू डाउन एंड नाउ दे आर मूविंग टूवर्ड्स दैट पर्टिकुलर एरिया वेयर टेम्परेचर इज वेरी हाई। गॉट इट? जी सर। नाउ सच काइंड ऑफ मूवमेंट इज कॉल्ड थर्मोटैक्सिस। लाइक दिस इज दिस एग्जांपल यू कैन आल्सो फाइंड in your own personality. Let's have what happened when there is a cold day outside. What will happen? We just wear different kind of heavy clothes and we just move away from that side. Or agar kahin sardi ho rahi hogi to hum us jagah pe jahan ke khade ho jayenge jahan pe thodi si garmi hogi ya pe sunlight padi hogi, we take the sun bath. Theek hai, hota hai aise. Jee, sir. What is this? This is thermotaxis. This is the particular thing that is found in our body. But how can we find it out? These are the things that already inbuilt in our life. Gravitaxis, this is like geotaxis. But this is because of the gravity. Like king crab, the planktonic larvae of the king crab, the lithodus. Equipinus use a combination of the positive phototaxis move towards the light and negative gravitaxis upward the movement. Like ये पानी के अंदर ये छोटा सा लार्वी होता है, ये उस तरफ पानी की सरफेस की तरफ मूव करता है, स्विम करता है। क्यों? क्योंकि सरफेस के ऊपर उसको पता होता है कि उसको पानी के ऊपर सनलाइट मिल रही होगी, बट इट इज मूविंग अगेंस्ट ऑफ द ग्रेविटी बिकॉज द ग्रेविटी इज पुलिंग इट डाउन एंड इट इज स्विमिंग अगेंस्ट ऑफ द ग्रेविटी। गॉट इट? जी सर। ना मैग्नेटोटैक्सिस, ना देयर आर सम ऑर्गेनिज्म दे कैन सेंस द मैग्नेटिक फील्ड एंड दे मूव टुवर्ड्स द मैग्नेटिक फील्ड एंड दे कैन मूव अवे फ्रॉम द मैग्नेटिक फील्ड। लाइक देयर आर सर्टेन बैक्टीरिया, दे आर कॉल्ड मैग्नेटिक बैक्टीरिया, दे कैन सेंस द मैग्नेटिक फील्ड, दे आर आल्सो यूज्ड टू आइडेंटिफाई द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एरिया और मैग्नेटिक जोन्स and they are also helpful in the field of research to find out the different magnetic pulls and magnetic surfaces to find out their magnets, jahan some magnets ko find out karte hain na, natural magnets, wahan pe magnetic bacteria ki help bhi lete hain. Okay. Galvanotaxis aur electrotaxis, ye aap log hai aapke course ke andar shayad na ho, lekin this is also one of the example. गैल्वेनाइजेशन और इलेक्ट्रोप्लेटिंग और इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रोलिसिस ये आपने पढ़ा होगा ना? जी जी। इट इज अ डायरेक्शनल मूवमेंट ऑफ द सेल्स टुवर्ड्स द रिस्पांस ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड। लेट्स सपोज इफ यू आर अ जेनेटिक इंजीनियर एंड यू आर गोइंग टू परफॉर्म विच काइंड ऑफ सेल्स मूव टुवर्ड्स द इलेक्ट्रिक फील्ड और विच काइंड ऑफ बायोमोलिक्यूल्स दे मूव टुवर्ड्स द इलेक्ट्रिक फील्ड। लेट्स सपोज वी हैव डिफरेंट काइंड ऑफ एंटीबॉडीज, okay, IgG, IgM, IgA, etc., etc., etc. So we perform one kind of
application, this is called electrophoresis. And electrophoresis, we can differentiate these kind of biomolecules by the help of electric field. This is called galvanotaxis. This is one of the interesting things. Okay, like rheotaxis. Rheo means the flow of current. Most of the organism, they move towards the current and away from the current. Let's suppose there are some fish will exhibit the negative rheotaxis where they will avoid the current. ठीक है जी. अब कुछ आपके पास अगर पानी में अगर आप करंट छोड़ देते हैं तो यहाँ पे आप फिश क्या करते हैं कि टूवर्ड्स वो दैट पर्टिकुलर एरिया होता है उससे पीछे भागते हैं. लाइक द थिग्मोटैक्सिस, इट इज आल्सो द रिस्पॉन्स ऑफ एन ऑर्गेनिज्म टू द फिजिकल कॉन्टैक्ट टू द प्रॉक्सिमिटी ऑफ द फिजिकल डिसकंटिन्यूटी इन द एनवायरमेंट. फॉर एग्जाम्पल, द रेड्स प्रिफरिंग टू स्विम नियर द एज ऑफ ए वाटर मेज. ठीक है, अगर आप जो है मिसाल के तौर पर एक चूहे को उठा के एक पिंजरे में बंद कर दो या एक वो वाटर मेज वाले एरिया में डाल दो तो क्या होगा? वो उससे ज्यादा वो कहेगा कि भाई सच है मुझे पानी में फेंक दो, मैं स्विम कर लो, मुझे इस पिंजरे से निकाल दो. ठीक है, बिकॉज के इट्स बॉडी इज नॉट रिस्पॉन्डिंग अकॉर्डिंग टू दैट फिजिकल कॉन्टैक्ट. ठीक है, नाउ दिस इज द रियोटैक्सिक रिस्पॉन्स टूवर्ड्स द करंट. देयर आर सर्टेन काइंड ऑफ फिश, दे मूव अवे इन the electric field in the water, like the rate and the end of the maze arm. आप इसको पिंजरे में डाले हुए, इसने इसको टच किया है कि इसके इस बाउंड्री से बाहर नहीं जा सकता. इट विल ट्राई टू मूव इट आउट, क्यों कहेगा मुझे आप पानी में डाल दें ताकि मैं वहाँ तैरते हुए मर जाऊँ, लेकिन इसमें नहीं जाऊँ. नाउ क्लिनोटैक्सिस, ठीक है, बट दिस इज नॉट इन योर कोर्स, बट दिस इज द मूवमेंट ऑफ द लार्वा ऑफ द ब्लो फ्लाई एंड बटरफ्लाई. Because there are certain receptor cells which are found in their body, and they respond different kind of the things that are found on their surroundings. जो उनकी surroundings के अंदर जो चीजें होती है ना, जो environment होता है उसके लिहाज से वो आगे की तरफ move करते हैं. Now we'll continue these things. There are so many other things, but it's all about today. Okay, beta. If you have any kind of thing, I'll feel happy to teach you, inshallah. But beta, let me clear one thing. I have only 2 days in my book. One is Saturday and another is Sunday. पहले तो ये बताएं, USA में अभी time क्या हुआ? 4:24 PM. अभी शाम के 4:30 बज रहे हैं. जी. और मेरे पास यहाँ पे जो अभी बज रहे हैं जी, वो बज रहे हैं रात के तकरीबन 1:30 बज रहे हैं. हमने आपकी क्लास स्टार्ट की थी 12:30 पे और अभी हो रहे हैं 1:25. ठीक है ना, तो दिस इज आल्सो वन ऑफ द गुड थिंग. आई डोंट हैव एनी काइंड ऑफ, आपको कोई इशू तो नहीं होगा? वैसे आपका कोर्स इतना है नहीं, वी कैन कवर इट इन 2 days. अगर हम 1.5 hour की क्लास अगर लें फ्राइडे एंड सैटरडे, ठीक है ना? ठीक है, मुझे कोई इशू नहीं, बस मुझे एज लॉन्ग एज कोर्स कंप्लीट हो रहा है मुझे कोई इशू नहीं. ठीक है. अच्छा बेटा, मैं आपको एक चीज जो आपको यहाँ पे बता दूं, द थिंग दैट आई हैव पर्सनली ऑब्जर्व्ड हियर, ओके, कि आपका कोर्स जो यहाँ पे हम लोगों ने यहाँ पे फाइंड आउट कर लिया था, अब उसमें आपको मैं कुछ चीजें जो हैं यहाँ पे दोबारा आपके सामने रखना चाहता हूँ. लाइक सर, अब सारी बायोलॉजी पढ़ा सकते हैं या सिर्फ यही है? बेटा बेसिकली आई एम ए बायोकेमिस्ट और मैं तकरीबन पिछले 11 सालों से ओ एंड ए लेवल्स को पढ़ा रहा हूँ, एडेक्सल को पढ़ा रहा हूँ, IGCSE को पढ़ा रहा हूँ, GCE को पढ़ा रहा हूँ, और इसके साथ साथ मैं डॉक्टर्स को भी पढ़ाता हूँ. मेरी स्पेशलाइजेशन, आई लव टू टीच बायोकेमिस्ट्री एंड एंथ्रोपोलॉजी, इन्वायरमेंटल साइंसेज, एनिमल से कोई भी रिलेटेड कोई साइंस हो, especially virology, bacteriology, immunology, immunogenetics, genetic engineering, biotechnology, blah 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 blah, kyunki badi cheeze maine mehnat se padhi hai. I was also the part of Novartis Endo's pharmacovigilance department in Pakistan, but because of my MPhil and PhD work, what I have did, I just quit that job and now I'm teaching again. That's cool, that's nice sir. Okay. तो आप ये MBBS डॉक्टर्स को पढ़ाते हैं या PhD? मैं
मैं नहीं नहीं पीएचडी तो नहीं, मैं जैसे एमबीबीएस डॉक्टर जो आपके पास जो आपके होते हैं ना आपके जो बीडीएस और आपके एमबीबीएस जो डॉक्टर होते हैं जिनका पार्ट वन होता है, पार्ट वन के अंदर तो वो बायोकेमिस्ट्री पढ़े होते हैं, जो बेसिक बायोकेमिस्ट्री होती है अल्हम्दुलिल्लाह आई कैन हैंडल इट, ठीक है, जो फर्स्ट सेमेस्टर और सेकेंड सेमेस्टर में होता है, ठीक है। उसके बाद वो बायोकेमिस्ट्री पढ़ते नहीं है, वो ज़्यादातर बेचारे फिजियोलॉजी पढ़ना शुरू हो जाते हैं, फिर वो फिजियोलॉजी इतनी पढ़ते हैं, उसके बाद फिर हमारे पास जो मेजर कंसर्न आता है ना उनका पार्ट आपके एमबीबीएस पार्ट थ्री में, ठीक है ना, थर्ड ईयर में वो आता है, दैट इज फार्माकोलॉजी, एंड फार्माकोलॉजी के अंदर फार्माकोलॉजी एंड फार्माकोग्नोसी एंड फार्माकोडायनेमिक्स, ये मेरे मेजर सब्जेक्ट्स हैं। और फिर इनके फाइनल ईयर में एक चीज़ आती है जिसको बोलते हैं इम्यूनोजेनेटिक्स एंड इम्यूनोलॉजी या इम्यून बायोलॉजी, ये मेरे मेजर कंसर्न सब्जेक्ट्स हैं। बेसिकली मेरी मास्टर्स जो है दैट आई हैव डन माय एमएस इन क्लिनिकल माइक्रोबायोलॉजी from Pakistan Medical and Dental Council. I am a registered pathologist and I have done my also MPhil in education, especially in child psychology. और आपको पता है कि जब आप आगे जाते हैं तो आपको सबसे पहले जो चीज़ पढ़ाई जाती है ना साइकोलॉजी में, वो बिहेवियर पढ़ाया जाता है जी, ठीक है। तो ये चीज़ें इस पर थोड़ी सी मुझे, एंड आई लव टू टीच सच काइंड ऑफ थिंग्स स्पेशली मैं खुद जो मैं अपनी बेटी को यहाँ से दूसरी जगह पे मैं टीचर है उनके पास भेज देता हूँ, मैंने कहा भाई इनको पढ़ा दें आप, क्योंकि आई डू नॉट टीच द यंगस्टर्स, क्योंकि थोड़ा सा इन डेप्थ नॉलेज के अंदर जो है ना जो जितना मेच्योर स्टूडेंट होता है ना तो उसके साथ बात करने में ज़्यादा मज़ा आता है। अब मैं उसको बोलूँ कि आई डी नेम इज द पेंटागोनल स्ट्रक्चर, अब उससे अगर बच्चा पूछे सर व्हाट डू यू मीन बाय द पेंटागोनल स्ट्रक्चर जी, मैंने कहा वेरी गुड, या फिर वो मुझसे पूछे कि सर व्हाई द एंटीबॉडीज आर रिगार्डेड एज आईजी, अब मैं उसको बोलूँगा बेटा आपने एमबीबीएस पार्ट वन में पढ़ा होगा एंटीबॉडीज दे आर आल्सो कॉल्ड इम्यूनोग्लोबिन्स, एंड इम्यूनोग्लोबिन्स इन शॉर्ट एंड ऑन द शॉर्ट वे यू कैन आल्सो राइट द आईजी, आई मींस इम्यूनो एंड जी मींस ग्लोबुलिन, व्हाई दे आर कॉल्ड ग्लोबुलिन बिकॉज दे आर मेड अप ऑफ ग्लोबुलर प्रोटीन्स। तो ये चीज़ें होती है। तो आप अभी कौन से लेवल में सर? अभी मैं तो बीएससी ऑनर्स कर रही हूं अंडर ग्रेजुएट। ओके दैट्स गुड दैट्स गुड, बट यू आर इन अल्हम्दुलिल्लाह यूएस, दैट्स व्हाई दीस आर द वेरी हेल्पफुल साइंसेस एंड दे विल हेल्प यू अ लॉट। अगर आप आगे फ्यूचर में जाके लेट्स सपोज इफ यू वांट टू